हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल गुरु आयुर्वेद पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके लिए एक बहुत ही विशेष औषधि लेकर आए हैं जो आपके खांसी जुखाम, नज़ला व कई श्वसन रोगों में, श्वास संबंधी रोगों में काम आती है। तो दोस्तों, हमारे जो बुजुर्ग हैं वो इस औषधि से सभी परिचित हैं, लेकिन बढ़ते हुए अंग्रेजी दवाइयों के प्रयोग में यह औषधि लुप्त हो गई है। इसलिए हम आपके सामने एक बार फिर इस औषधि को प्रयोग करने की सलाह देते हैं। तो दोस्तों, इस पौधे का नाम हिंदी में वासा बोलते हैं, वासा, और देहाती भाषा में काला बासा या बासा भी बोल देते हैं। इसको अड़ूसा भी बोल देते हैं। इसके कई नाम हैं, लेकिन पंसारी के यहाँ यह औषधि आपको बासे के नाम से मिल जाएगी। आप जाके बोलना कि हमें 50 ग्राम वास पत्र दे दो, तो आपको पंसारी दे देगा। तो दोस्तों, औषधि का क्या करें? सबसे पहले पंसारी के यहाँ से इस औषधि को ले आए। जिन भाई बहनों को हमेशा सूखी खांसी या मलगमदार खांसी या सांस लेने में प्रॉब्लम, नज़ला जुखाम या ठंड या गले का स्वर भंग हो गया हो, गले की आवाज़ या गले का बैठ जाना, इस प्रकार की कोई भी समस्या आ गई हो, तो आप क्या करें? सबसे पहले पंसारी के यहाँ से 50 ग्राम बासपत्र ले आएं और इसके बाद इसको गरम तवे पर भून लें। इसकी भस्म बना लें। तवे को गरम करके उस पर डाल लें जब तक ये बिल्कुल राख ना हो जाए, इसकी काला ना हो जाए, तब तक इसको भून लें और भून करके बारीक पीस लें। पीस करके इसको किसी कपड़े में छान लें। इसका जो छना हुआ पाउडर है उसको आप शहद के साथ आधा चम्मच शहद, आधा चम्मच वास पाउडर, इसको ले लें और सुबह शाम दिन में 3 बार लें। दोस्तों, जिनके पास शहद की समस्या हो, वैसे तो शहद आजकल ओरिजिनल मिलना मुश्किल है, ये हमने बहुत नया प्रयोग किया है इसका। आप पुराने से पुराना गुड़ ले लें और गुड़ में इसको मिलाकर इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। तकरीबन 1 ग्राम की, 1 ग्राम से 2 ग्राम की इसकी एक गोलियां बना लें और उन गोलियों को दिन में 4 बार, जैसे बच्चे टॉफी चूसते हैं, ऐसे मुंह में डाल के चूसें। तो दोस्तों, ये आपको इतना फ़ायदा करेगी कि आपकी किसी भी तरह की खांसी, गले में खराश, सांस लेने में तकलीफ, जुकाम, नज़ला आपका 2 दिन में जड़ से ख़त्म कर देगी। ये मेरी गारंटी है। ये एक आजमाया हुआ नुस्खा है। ये हमारे भारतवर्ष में पहले सभी घरों में, ये पौधा सभी गांवों में पाया जाता था,
लेकिन आने वाले समय में हमने इस औषधि को छोड़ दिया, जिसके कारण जो है हम इसका प्रचलन ही भूल गए हैं। तो दोस्तों, आज इतना ही। चौधरी प्रदीप सिंह का आप सभी को नमस्कार है। जय हिंद, जय भारत।